students, today we are going to learn describing word. Here I have some objects. Okay. Now I have balls. How many balls I have? How many balls I have? 1, 2, and 3. How many balls I have? 1, 2, and 3. So this 3 number is describe the ball. Okay. Okay. If I ask you, what is the color of this ball? Pink. So pink color is describes the ball. Okay. Here I have one pencil and a pen. So the color of the pencil is blue. So blue color is describe the pencil, and pen is red. So red color is describe the pen. Okay. Now the pen is long and the pencil is short. The pen is long and the pencil is short. So long pen is describe the red pen, and short is describes the blue pencil. Here I have a car. So if I ask you, what is the color of the car? You say white. So white color is describes the toy car. Here I have one Fevicol bottle and one lunch box. If I ask you, what is the shape of the lunch box and Fevicol bottle? Yes, round or circle. So this shape is describe the bottle. Okay. So in short, कोई भी चीज के बारे में हमें जो आंसर मिलता है तो उसको हम बोलते हैं डिस्क्राइबिंग वर्ड, जो वो चीज की पहचान है. लेसन नंबर 10, डिस्क्राइबिंग वर्ड. यूज द वर्ड्स गिवन बिलो टू टेल अस अबाउट द थिंग्स यू सी. यहाँ पे 6 पिक्चर है और 6 पिक्चर के बारे में हमें बॉक्स में वर्ड्स दिए हैं. तो हमें यहाँ से फाइंड करने हैं ये पिक्चर देखकर, उसका शेप देखकर, उसका कलर देखकर, और जैसे फील हम कैसा करते हैं. जैसे कि आइसक्रीम है, तो जब हम आइसक्रीम खाते हैं तो कैसा फील करते हैं, हॉट या कोल्ड. सो वो सब हमें यहाँ पे लिखना है. फर्स्ट वन, व्हाट इज द कलर ऑफ द फ्लावर? रेड. सो रेड फ्लावर. सेकेंड पिक्चर, ट्री. व्हाट इज द कलर ऑफ द ट्री? ग्रीन. ग्रीन ट्री. थर्ड वन, व्हाट इज दिस? काउ. हाउ इज इट? फैट. फैट काउ. फोर्थ, व्हाट इज दिस? पेंसिल. हाउ इज इट? शार्प. शार्प पेंसिल. आइसक्रीम. आइसक्रीम. हाउ यू फील व्हेन यू ईट आइसक्रीम? कोल्ड. सो कोल्ड आइसक्रीम. ओके. एंड लास्ट वन, बिग बैग. बिग बैग. ओके. सो दीज वर्ड्स यू हैव टू राइट डाउन इन योर टेक्स्ट बुक ऑल्सो. ओके. टेक्स्ट बुक बी. दिस इज अ पिक्चर ऑफ मिस माला. ये मिस माला है. सम वर्ड्स आर गिवन इन द हेल्प बॉक्स दैट टेल यू अ लॉट अबाउट हर. फिल इन द ब्लैंक्स विद द अप्रोप्रिएट वर्ड्स. ओके. यहाँ पे हमें बहुत सारे वर्ड्स दिए हैं जो हमें मिस माला के बारे में बताते हैं. हमें चूज करने हैं अकॉर्डिंग द सेंटेंस और फिर ब्लैंक्स भरनी है. ओके. This is Miss Mala. She is tall like me. Her hair is brown. Hair color is brown and long. And long. She goes for a walk every day. She goes for a walk every day. She has 2 dogs.
She has two dogs that run along. Miss Mala loves her cute dog. This you have to write down in your textbook. Okay. Next one. Describing words tell us something more about persons, animals, birds, place or things. Describing word जो है वो कोई भी चीज के बारे में हमें ज्यादा जब जानकारी चाहिए तो डिस्क्राइबिंग वर्ड का हम यूज करते हैं. ओके, पेंसिल, तो ब्लू पेंसिल, पेंसिल है पर उसके बारे में ज्यादा जानना है तो इट इज ब्लू पेंसिल एंड शार्प. ओके, सो कोई भी पर्सन, एनिमल्स, बर्ड और प्लेसेस के बारे में ज्यादा जानना है तो हमें कौन हेल्प करता है? डिस्क्राइबिंग वर्ड. डिस्क्राइबिंग वर्ड्स टेल अस अबाउट देयर कलर, नंबर, शेप, साइज एंड क्वालिटीज. ओके, तो वो कलर के बारे में, नंबर के बारे में, शेप, साइज एंड उसकी क्वालिटी कैसी है वो भी हमें डिस्क्राइबिंग वर्ड बताता है. दिस डेफिनेशंस यू हैव टू राइट डाउन इन योर ग्रामर नोटबुक. ओके, फर्स्ट आपको डिस्क्राइबिंग वर्ड का हेडिंग डालना है और नीचे ये डेफिनेशन लिखनी है. सी, Look at the picture and complete the sentences with the word given below. यहाँ पे words दिए हैं, ये pictures को हमें identify करना है और फिर यहाँ पे blanks भरनी है. The boy is tall. Boy is tall. So opposite of tall, short. The girl is short. The girl is short. The elephant is big. So the mouse is small. Mouse is small. The bottle is empty. Bottle is empty. The glass is full. Glass is full. He has a long nose. He has a long nose. This cow is fat. This goat is thin. And my shoes are yellow. Your shoes are brown. This you have to write down in your textbook. Next. Describing words also tell us about numbers and colors. Describing words also tells us about numbers and colors. जो हमने आगे डेफिनेशन में देखा है. D. Look at the picture and fill in the blanks with words from the बॉक्स. ये बॉक्स में से हमें वर्ड्स लेना है और ये पिक्चर के बारे में लिखना है. ये बहुत इजी है. फर्स्ट वन येल्लो कलर है बर्ड का, तो येल्लो बर्ड. टू बर्ड, यहां से ही हमें उठाना है येल्लो बर्ड. देन नेक्स्ट वन हमने क्या लिया? टू बर्ड्स. देन अ स्मॉल शर्ट. रिमेंबर चिल्ड्रन, आगे यहाँ पे अ है तो मैंने ये स्मॉल लिखा है, पर यहाँ पे कुछ नहीं है तो मैंने कैपिटल लिखा है. अ स्मॉल शर्ट, अ स्मॉल शर्ट. थर्ड वन, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 स्टार्स, 7 स्टार्स. बिग बॉल, बिग बॉल. सिक्स वन, अ प्रिटी डॉल, अ प्रिटी डॉल. A red one, a red one. Three caps. How many caps are here? Three. 1, 2, and 3. Three caps. Then gray crow, gray crow. And last one, one mat, one mat. जो ये picture के बारे में हमें words बताते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Describing word. Okay. E. Read the story of Titu and circle the describing words. यहाँ पे describing word को हमें circle करना है. Titu is a small monkey. Titu is a monkey. But how is it small? Circle here. He likes to snatch ripe fruits from little children. उसको ripe fruit मतलब RIPE, ripe पे आपको circle करना है.
फ्रॉम लिटल चिल्ड्रन, लिटल पे सर्कल. वन डे टीटू इज ईटिंग अ येल्लो बनाना, द कलर ऑफ द बनाना इज येल्लो, सर्कल हियर. टू मंकीज कम एंड टेक द बनाना फ्रॉम हिज हैंड, टीटू इज अपसेट, टीटू इज अपसेट, सो सर्कल हियर, टीटू इज अपसेट. He becomes a good monkey. Good circle. Good monkey after that. Then he never takes fruits from the other children again. These both you have to write down in your textbook only. Okay. Next. F. Look at the pictures and fill in the blanks with the correct describing word. अभी ये यहाँ पे हमें दो वर्ड्स दिए हैं, उसमें से चूज करना है. एन ओल्ड मैन लिव्स इन दिस हाउस, द ग्रास इज ग्रीन, रीटा हैज अ येल्लो बलून, आई सी टू बर्ड्स इन अ केज, अंडरलाइन हियर एंड फिल इन द ब्लैंक्स. जी टिक राइट द करेक्ट डिस्क्राइबिंग वर्ड्स. एन ऑरेंज इज स्वीट एंड जूसी, राइट हियर. द अर्थ इज बिग एंड राउंड, टिक राइट हियर. अ हॉर्स इज शार्प एंड स्मॉल, बिग एंड स्ट्रॉन्ग, बिग एंड स्ट्रॉन्ग, टिक राइट हियर. अ ट्री इज ब्लू एंड स्मॉल, राइट, नो, ग्रीन एंड big, so tick right here. Okay, describing word हमने सीखा है, तो वो ही animals को कैसे describe करते हैं वो हमें देखना है. Given below are some words that tell us about Jambu and his friends. Read them carefully. Okay. यहाँ पे बहुत सारे वर्ड्स दिए हैं और ये पिक्चर को पहले हमें देखना है, उसके बाद हमें यहाँ पे ये ब्लैंक्स को फिल करना है. ओके, एलिफेंट, हाउ इज इट, ह्यूज, एंड व्हाट इज द कलर ऑफ द एलिफेंट, ग्रे. तो हमें यहाँ पे लिखना है जम्बू इज एन एलिफेंट, ही इज अ ह्यूज एनिमल, ही इज grey in color. This you have to write in your textbook. Second one, the monkey is a, how is it, naughty, n-a-u-g-h-t-y, the monkey is a naughty animal, he loves bananas. Third, the rabbit has a soft coat. Okay, soft coat. Fourth one, the giraffe has a tall neck, he is a long animal, tall neck, long animal. The lion is a strong animal. So ye huge, grey, naughty, soft, tall, long and strong. Ye jo words hai, usko hum kya bolenge? Describing word. Aur ye kisko describe kar raha hai? Ye jo animals hai, उसको डिस्क्राइब कर रहा है. डिस्क्राइबिंग योर लव्ड वंस, हमारे जो बहुत नजदीकी, मतलब हम जिसको बहुत प्यार करते हैं उसको हम कैसे डिस्क्राइब करते हैं वो यहाँ पे बताते हैं. वी लव अवर पेरेंट्स, टीचर्स एंड फ्रेंड्स, वी स्पेंड अ लॉट ऑफ टाइम विथ देम, हाउ अबाउट डिस्क्राइबिंग देम. हमारे टीचर, पेरेंट्स, सिस्टर, ब्रदर, हमारे फ्रेंड्स जो हमें बहुत अच्छे लगते हैं तो हम उसको कैसे डिस्क्राइब करेंगे. चलो हम ये एक्सरसाइज करके देखते हैं. रेनू डिस्क्राइब्स हर टीचर, लेट्स सी हाउ. ये रेनू है, वो उसके टीचर को डिस्क्राइब कर रही है. ओके, ये टीचर जो है उसके बारे में रेनू हमें यहाँ बता रही है. My teacher is a tall and beautiful. Teacher is a tall. So,
टॉल पे हमें क्या करना है, सर्कल करना है एंड ब्यूटीफुल पे भी सर्कल करना है. ओके, टॉल एंड ब्यूटीफुल वो उसकी ब्यूटी और उसके हाइट के बारे में हमें बता रहे हैं. शी हैज बिग आईज एंड ब्लैक हेयर, तो उसकी आईज कैसी है, बिग, एंड उसके हेयर ब्लैक है. तो टीचर के आईज बिग एंड हेयर ब्लैक. शी हैज अ स्मॉल नोज, शी लाइक्स टू क्लिप टू फ्लावर्स इन हर बन, उसको उसके बन में टू फ्लावर लगाना बहुत अच्छा लगता है. तो उसकी जो हॉबी है वो भी हम डिस्क्राइबिंग वर्ड में बता सकते हैं. शी इज अ गुड टीचर, शी लव्स चिल्ड्रन, तो वो उसके स्वभाव के बारे में भी हम डिस्क्राइबिंग वर्ड में बता सकते हैं. ओके, तो ये सब वर्ड्स जो डिस्क्राइबिंग वर्ड है उसको आपको सर्कल करना है. वैल्यू कॉर्नर, दिस इज मानसी, मानसी मैडम नहीं है, है? ये मानसी गर्ल है. दिस इज मानसी, विच पिक्चर शोज दैट शी इज गुड गर्ल. ओके, ये दोनों पिक्चर में कौन सा पिक्चर ऐसा बता रहा है कि मानसी गुड है, ये वाला पिक्चर. मानसी ने यहाँ पे ये बॉय को पुश किया और वो लड़का गिर गया है, तो ये या मानसी यहाँ पे वो बॉय जो गिरा है उसको खड़ा कर रही है, कौन सा राइट है, ये. तो टिक राइट हियर. नेक्स्ट पेज, रीड दिस सेंटेंसेस एंड फाइंड आउट मोर वर्ड्स दैट डिस्क्राइब पर्सन्स एंड थिंग्स. ओके, डिस्क्राइबिंग वर्ड पर्सन और थिंग्स को भी डिस्क्राइब करते हैं जो ये एक्सरसाइज में हमें बताते हैं. पिक द डिस्क्राइबिंग वर्ड्स एंड द नेमिंग वर्ड्स, राइट देम इन द गिवन ब्लैंक्स. ओके, तो यहाँ पे जो सेंटेंस दिया है वो सेंटेंस में नेम कौन सा है वो लिखना है, और नेम को कैसे डिस्क्राइब किया है वो हमें लिखना है. तो द वॉटर इज कोल्ड, नेम क्या है, वॉटर, तो हमें वॉटर यहाँ लिखना है, और वॉटर कैसा है, तो कोल्ड. मदर ड्रिंक्स हॉट टी, जो टी है वो हमें लिखना है, टी नाउन है, और कैसी है, हॉट. तो टी को कौन डिस्क्राइब करता है, हॉट. सोनू ड्रॉज अ कलरफुल रेनबो, रेनबो इज अ नाउन, एंड हाउ इज इट कलरफुल, कलरफुल वो डिस्क्राइब कर रहा है रेनबो को. रीना लाइक्स फ्रेश फ्रूट, रीना लाइक्स फ्रेश फ्रूट, यहाँ रीना भी नाउन है, पर हमें जो डिस्क्राइब कर रहा है जो नेम को वो हमें लिखना है, तो यहाँ फ्रूट को डिस्क्राइब कर रहा है फ्रेश, तो फ्रूट इज अ नाउन, फ्रेश डिस्क्राइब वर्ड. रीटा हैज अ न्यू ड्रेस, रीटा हैज अ न्यू ड्रेस, सो ड्रेस कैसा है, न्यू, तो नाउन ड्रेस एंड डिस्क्राइबिंग वर्ड न्यू. सी लुक एट द पिक्चर्स एंड फिल इन द ब्लैंक्स विथ वर्ड फ्रॉम द बॉक्स, इट इज वेरी इजी. ओके, ये वन टाइप ऑफ ऑपोजिट जैसा है. साना इज शॉर्ट, SHORT, शॉर्ट. रघव इज टॉल, रघव इज टॉल. ही इज अ, ये बॉय कैसा है, हैप्पी बॉय. आई सी एन एंग्री मैन, शॉर्ट टॉल हैप्पी और एंग्री, ये आपको आपकी टेक्स्ट बुक में लिखना है, और ये नोटबुक एंड टेक्स्ट बुक. ओके, आपको ये नोटबुक एंड टेक्स्ट बुक में लिखना है, और ये सिर्फ टेक्स्ट बुक में लिखना है. लेट अस रिवाइज डिस्क्राइबिंग वर्ड, लेट अस रिवाइज डिस्क्राइबिंग वर्ड, दिस इज द लास्ट चैप्टर ऑफ डिस्क्राइबिंग वर्ड, ये रिवीजन है, रिवीजन है. ऑब्जर्व द पिक्चर्स एंड राइट करेक्ट डिस्क्राइबिंग वर्ड्स फ्रॉम द ब्रैकेट. हाउ विल यू डिस्क्राइब द साइज ऑफ द फ्लावर, सो बिग फ्लावर, स्मॉल फ्लावर.
बिग फ्लावर एंड स्मॉल फ्लावर, ये रेड फ्लावर और येल्लो फ्लावर भी हम बोल सकते हैं, पर यहाँ पे हमें क्वेश्चन क्या पूछा है साइज के बारे में, तो हम साइज बताएंगे. ओके, वो भी हमें याद रखना है. राइट, हु इज यंग एंड हु इज ओल्ड, तो हमें जो क्वेश्चन पूछा है वो ही आंसर देना है. तो अ यंग गर्ल एंड ओल्ड वुमन, कैन यू गेस द मूड ऑफ द चिल्ड्रन इन द पिक्चर, सैड चाइल्ड और हैप्पी चाइल्ड, काउंट एंड राइट द नंबर ऑफ एप्पल्स. हमने आगे देखा कि उसकी क्वांटिटी के बारे में भी और नंबर्स के बारे में भी डिस्क्राइबिंग वर्ड बताता है, तो यहाँ पे हमें नंबर्स पूछे हैं. तो हाउ मैनी एप्पल्स, आई ईट टू एप्पल्स, आई ईट फोर एप्पल्स, दिस यू हैव टू राइट डाउन इन योर टेक्स्ट बुक. ओके, नेक्स्ट, ऑब्जर्व द पिक्चर एंड मेक सेंटेंसेस, वन इज डन फॉर यू, यूज डिस्क्राइबिंग वर्ड्स टू कंप्लीट द सेंटेंसेस. Here is an example to show how many sentences may be formed. This is a house. What is this house? It has a brown roof. Brown roof. The house has blue windows. Tonu lives in this house. The red door of the house is closed. The red door of the house is क्लोज. तो हमें जो पिंक कलर से यहाँ पे जो लिखा है वो क्या है, ये हाउस को डिस्क्राइब कर रहा है, वैसे ही हमें यहाँ पे लिखना है. नाउ लुक एट द पिक्चर गिवन बिलो, यूज वर्ड्स गिवन इन ब्रैकेट्स टू डिस्क्राइब द पिक्चर. ओके, ये बस है तो हमें उसको डिस्क्राइब करना है. दिस इज अ स्कूल बस, इट इज येल्लो बस, इट हैज टू डोर्स, इट हैज फोर व्हील्स, वन टू थ्री और इसके पीछे फोर व्हील्स. दिस यू हैव टू राइट डाउन इन योर टेक्स्ट बुक. मैच द वर्ड्स इन कॉलम ए विथ वर्ड इन कॉलम बी. नाउ फिल इन द ब्लैंक्स विथ पेयर्स ऑफ वर्ड्स फ्रॉम द टू कॉलम. हमें यहाँ पे कॉलम ए और कॉलम बी दिया है, उसको हमें पहले मैच करना है, उसके बाद यहाँ पे ब्लैंक्स भरनी है. ओके, ब्लू स्काई, देन कोल्ड मिल्क, देन बिग एलिफेंट एंड फनी क्लॉन. सो ऐसे ही मैच करके हमें यहाँ पे लिखना है. बर्ड्स फ्लाई इन द ब्लू स्काई, ब्लू स्काई. फादर ड्रिंक्स कोल्ड मिल्क. There is a big elephant. And last one, he laughs at the clown. Okay, तो यहाँ पे आगे क्या नहीं लिखा, funny, funny, funny clown. Okay, this you have to write down in your textbook. Bye everyone.